सादर नमस्कार साथियों। आप लोग अक्सर देखे होंगे कि जैसे ही मौसम में परिवर्तन आता है, चाहे वो जो है जाड़े से गर्मी हो या गर्मी से बरसात हो, बरसात से जाड़ा हो, जब भी मौसम में परिवर्तन होता है तो ये देखा जाता है कि हमारे शरीर के ऊपर भी उसका बहुत ज्यादा इफेक्ट पड़ता है। अक्सर देखा जाता है कि हमारे शरीर में सर्दी, जुकाम, खांसी और इस तरह की समस्याएं हमें बहुत परेशान करती हैं। इसी समय स्मॉल पॉक्स, चिकन पॉक्स जैसे मिजिल्स जैसी समस्याएं भी हमें बहुत ज्यादा परेशान करती हैं। बच्चों में तो बहुत ज्यादा देखने को मिलती है, बच्चे तो बहुत ज्यादा प्रभावित होते हैं इससे। साथियों, मैं आज आपकी इसी समस्याओं का एक बहुत ही सटीक समाधान लेकर आया हूं। और इसके साथ ही साथ साथियों, इसके और भी एक महत्वपूर्ण चीज है कि आपके पेट के लिए, आपकी गैस्ट्रिक समस्या के लिए भी ये दवा बहुत ही महत्वपूर्ण है। इसलिए पूरा वीडियो ध्यान से देखिएगा और वीडियो के लास्ट में मैं आपको इस दवा का प्रयोग भी बताऊंगा। साथियों, आज की जानकारी बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसलिए कि जब भी मौसम बदलेगा तो आपके ऊपर प्रभाव पड़ता ही पड़ता है। आप जरूर परेशान हो जाते हैं और आज ये जानकारी से आपकी ये परेशानी दूर होगी। जी हाँ साथियों, हम बात करेंगे होम्योपैथी की सिनेपिस नाइग्रा की, जिसे जो है ब्रेसिको नाइग्रा भी कहा जाता है। जी हाँ साथियों, सिनेपिस नाइग्रा एक ऐसी दवा है जो आपके लिए मौसम के प्रभाव को बहुत ज्यादा जो है कम कर देती है। अगर हम बात इसके वर्क की करें तो ये सर्दी जुकाम के लिए, हे फीवर के लिए, फेरिंजाइटिस के लिए, गैस्ट्राइटिस के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण दवा। अब जरा देखिए कि अगर आपको बार बार नाक बंद हो जा रही है और ये नाक जो है आपको दिन भर बंद रहती है, दोपहर में बंद हो जाती है, शाम को बंद हो जाती है, और तो और अगर ये बाएं साइड में ज्यादा आपको प्रभावित दिखाती है, यानी बाएं साइड की नाक आपकी बंद हो जाती है, तो ये दवा बहुत ही महत्वपूर्ण है। इसके साथ ही साथ आपको बहुत छींक आ रही है, आपको छींक भी आ रही है और आंख से पानी भी आ रहा है, यानी लैक्रिमेशन भी हो रहा है और स्नीजिंग भी हो रही है। साथ ही साथ साथियों, क्या होता है कि आपको कफ आती है, लेकिन कफ में क्या होता है कि आप जब लेट जाते हो तो आपको रिलीफ मिल जाता है, यानी हेकिंग कफ आपको हो रही है, कफ बहुत तेज हो रही है, लेकिन जब आप लेट जाते हैं तो आपका आराम मिल जाता है। सिनेपिस बहुत ही महत्वपूर्ण दवा। इसके साथ ही साथ साथियों, अल्टरनेट, कभी कभी क्या होता है कि अल्टरनेट आपके नोज जो है खुलती है और बंद होती है, तो ये दवा बहुत ही महत्वपूर्ण है। अब हम आते हैं इसके स्टमक की, चूंकि साथियों स्टमक के लिए, हमारे गैस्ट्रिक डिरेंजमेंट के लिए भी ये दवा बहुत ही महत्वपूर्ण है। आप इसके सिम्टम को देखिए कि कितना ये ज्यादा प्रभावित करती है। अब जैसे कि आपके मुंह से जो है बहुत ऑफेंसिव स्मेल आ रही है, जैसे लग रहा है कि आप जो है प्याज खाए हुए, यानी कि आपके मुंह से जो स्मेल आ रही है, जो ब्रीद आ रही है, वो ओनियन जैसी स्मेल लेकर के आ रही है। आपके अगल बगल के लोग जो है आपसे परेशान हो जा रहे हैं। कई लोग तो आपको टोक देते हैं कि भैया आप बहुत जो है तुम्हारे मुंह से स्मेल आ रही, और साथियों ये बहुत ही खराब जो है लगता है कि कोई आपको इस तरह की बात कहे। ये दवा आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। कभी कभी साथियों क्या होता है कि हमारे पेट में इतनी भयंकर जलन होती है, इतना भयंकर जलन होती है कि वो क्या होता है कि पेट से जलन शुरू हुई, हमारे इसोफेगस तक आई, इसोफेगस से हमारे फेरिंग्स तक आई, और फेरिंग्स से लेकर हमारे मुंह तक जो है वो जलन, और इतनी जलन होती है जैसे लगता है कि अंदर जो है शोर हो गया, जैसे लगता है घाव बना हुआ है। इस तरह की जलन अगर हो रही है तो ये दवा बहुत ही अच्छी है। ऐसा लगता है कि खट्टी डकार आती है, बहुत गर्म डकार आती है। कभी कभी आप देखे होंगे कि इतनी भयंकर डकार आती है, आपको भी कभी कभी आती होगी, या बहुत लोगों को तो इस तरह डकार की बिल्कुल टेंडेंसी हो जाती है, यानी कि बहुत ही हॉट और सावर इरेक्टेशन होता है।
जिससे वो कभी कभी तो जैसे लगता है कि उनको उल्टी भी हो जाएगी। तो इस तरह के सिम्टम अगर आ रहे हैं साथियों, तो ये सिनाइपिस बहुत ही अच्छी दवा है। साथियों, हमें उम्मीद है कि आपने सिम्टम को अच्छे तरह से समझ लिया होगा। फिर से मैं आपको बता दूं कि हमारे मौसम के बदलाव में अगर आपको सर्दी जुकाम और स्मॉल पॉक्स, चिकन पॉक्स और मिजल जैसी समस्याएं हो, और आपको जो मैंने समस्याएं बताई वो, और स्टमक से आपको गैस्ट्रिक डिरेंजमेंट से समस्याएं हो, तो ये दवा बहुत ही महत्वपूर्ण है। अब आइए इसके प्रयोग को जानते हैं। प्रयोग साथियों, अगर आपको एक्यूट एंड इमरजेंसी है, जैसे सपोज करिए कि आपके बहुत ज्यादा सर्दी जुकाम हो रहा है, आपको जो है खूब छींक आ रही है, ना आंख से पानी आ रहा, तो इस दवा को आप जो है जल्दी ले लीजिएगा। हाँ, एक दवा इसका एक और भी बहुत ही महत्वपूर्ण जो है सिम्टम है साथियों, जिसे आपको इग्नोर नहीं कर सकते। कभी कभी क्या होता है कि हम ये देखते हैं कि कोलोसिंथ में, जब होम्योपैथी की कोलोसिंथ पेट दर्द की बहुत ही अच्छी दवा है, यानी कि पेट में आपको दर्द हो रही है और जब आप बेंडिंग डबल फॉरवर्ड होते हैं, यानी ऐसे झुकते हैं, तो आपको आराम मिलता है। लेकिन सिनाइपिस एक ऐसी दवा है जिसमें क्या होता है कि आपको बेंडिंग फॉरवर्ड से क्या होता है कि तकलीफ बढ़ जाती है, पेट में जो है दर्द बहुत तेज हो जाता है, और जब आप सीधे बैठते हैं, उठ के खड़े होते हैं, तो आपको दर्द में आराम हो जाता है। यानी कि कोलोसिंथ के जस्ट जो है अपोजिट इसके सिम्टम हैं, तो आप इसे भी आप इग्नोर मत करिएगा, और दर्द बहुत ही तेज होती है। तो साथियों, हमें उम्मीद है कि आपको जो है सिनाइपिस के बारे में बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी प्राप्त हो गई। अब देखिए इसका प्रयोग करते हैं। इस दवा को आप लोअर पोटेंसी में, यानी 30 पावर में अकॉर्डिंग टू कंडीशन आप यूज करिए। और देखिए साथियों, जब आपको मैंने बताया कि बहुत सीवियरिटी की कंडीशन हो, तो इसे 2-2 घंटे पर रिपीट करिए। और अगर ये समस्या आपको पुरानी, जैसे मान लीजिए गैस्ट्रिक परेशानी आपको बहुत दिनों से है, तो इस दवा का प्रयोग आप 1-2 महीना कर लीजिए। और बेहतर तो तब होगा कि आप क्षेत्र के किसी अपने अच्छे कुशल होम्योपैथिक चिकित्सक के गाइड में इस दवा का डोज और इस दवा का प्रयोग करें, तो और भी आपको बेनिफिट मिलेगा। साथियों, अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए होंगे, तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, इसलिए कि आपको सदैव आपकी भाषा में और आपके सरल अंदाज में मैं कोई भी बात रखने की कोशिश करता हूं, और आपका बहुत ही प्रतिक्रिया भी मिलता है और आपका भरपूर प्यार भी मिलता है। ऐसे ही महत्वपूर्ण जानकारियों के लिए आप देखते रहिए यूट्यूब चैनल डॉक्टर एस.बी. तिवारी, और पाइए ऐसी ही महत्वपूर्ण जानकारियां। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।